सच्चियां यादां भले इंसानां दियां। हिंदी दे संत कवि तुलसीदास दे दो दोहे मेरे जहन विच पक्के बस गए हैं। तुलसी इस संसार में भांत भांत के लोग सबसे हिलमिल बैठिए नदी नाव संजो। तुलसी इस संसार में सबसे मिलिए धाए ना जाने किस रूप में नारायण मिल जाए। जिंदगी रूपी सागर विच कई अजिहे इंसानां नाल सच्चा प्रभु मेल कराउंदा है कि वह नारायण रूप हो निबड़दे हन। वह ना केवल अपनी महिमा नाल मेरे वर्गे नूं चंदन बना दिंदे हन सगों सदा लई अपना बना जांदे हन। मेरा पक्का यकीन हो गया है कि अजिहे मनुख प्रभु दा रूप ही हुंदे हन। मिलदे तां सब नूं हन पर उन्हां दा रंग कदे कदे ही किसी विरले टावे नूं चढ़दा है। जिंदगी दे विचकारले पड़ा विच पंजाब सरकार दे सालाना बजट वांग खर्च आमदन तो वध हो गया। घर पाउण वर्गे काम ने उधार विच रोम रोम डुबो दिता। कई निकट वर्ती सज्जणा तो हथ उधार फड़े एक दो बैंकों तो भी करजे ले सरकार तो भी जो मिल सके ले पर यह घर पाउण दा कम तो खूह खाली करन वांग होर वधी गया। कल्ले दी नौकरी ते इक्को जे न्याणियां दी पढ़ाई दे खर्चे आखिर जाण पछाण वाले ब्याज दे लालची मित्रां तो भी परनोटां ते पैसे ले। भावें घर शहर च मेरे पिंड दे प्यारे मित्र ते उसदे घर वाली ने पूरी सहमति नाल बिना किराए दे जदों मर्जी तक रहण लई दे रख्या सी। बस छोटे भरा दे सस्ते भाव प्लाट ते निगूणियां मस किश्तां ते मोटरसाइकिल लैके देण दे हौसले कारण इह घर पाउण वर्गा कम विढ लिया। बस फिर चल सो चल हुण पिछे मुड़न दा की सोच सकदे सी, अग्गे ही अग्गे तुरी गए। जदों कम फिर भी आखिरी पड़ा ते अड़ गया ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਘੱਟ ਜਾਣ ਪਛਾਣ ਵਾਲੇ ਮਿੱਤਰ ਤੋਂ 20,000 ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਪੁੱਛਿਆ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਰੇ ਕਰਾਰੇਪਣ ਸੂਮ ਅਤੇ ਲਾਲਚੀ ਕਰਕੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੈਨੂੰ ਆਸ ਤੋਂ ਉਲਟ ਬਿਨਾਂ ਲਿਖੇ ਪਰ ਸਾਲਾਨਾ ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਗਿਆ ਅਤੇ ਹੋਰ ਲੈਣੇ ਨੇ ਤਾਂ 10 ਦੀ ਵੀ ਸੁਲਾ ਮਾਰ ਗਿਆ। ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਸਰਿਆ ਪਰ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦੇਰੀ ਹੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਹੋਰ ਅਜਿਹੇ ਪ੍ਰਨੋਟਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਪਹਿਲਾਂ ਨਿਬੇੜੇ। ਕਈਆਂ ਦੇ ਸਾਲਾਨਾ ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਲਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਤਿਮਾਹੀ ਵਿਆਜ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਵਿਆਜ ਪੜਵਿਆਜ 'ਤੇ ਮੋੜੇ। ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਮਿੱਤਰ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਦਵਾਏ ਸੀ ਅਤੇ ਵਿਆਜ ਵੀ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਦਿੰਦਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਸਨੇ ਸ਼ਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਰੁੱਖਾ ਜਿਹਾ ਹੋ ਕੇ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਮੰਗੇ। ਉਹ ਵੀ ਉਸੇ ਦਿਨ ਧੰਨਵਾਦ ਸਹਿਤ ਵਾਪਸ ਕੀਤੇ। ਇਉਂ ਇਸ ਲੈਣ ਦੇਣ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕਾਫੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਯੋਗ ਅਨੁਭਵ ਹੋਏ। ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਆਪਣੀ ਉਮਰ 'ਚ ਮੇਰੇ ਬਾਪੂ ਜੀ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਵਿਆਜ 'ਤੇ ਪੈਸੇ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੰਨ੍ਹੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸਾ ਨਾ ਮੋੜ ਸਕਣ ਵਾਲੇ ਮੱਝਾਂ ਡੰਗਰ ਗੱਡਾ ਬਲਦ ਅਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੱਕ ਦੇ ਦਿੰਦੇ। ਬਾਪੂ ਜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਗਹਿਣੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਹਿੱਸੇ 'ਤੇ ਦੇ ਛੱਡਦੇ। ਇੱਕ ਦੋ ਨੇ ਬੈ ਦੀ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਵੀ ਕੀਤੀ ਪਰ ਉਹ ਨਾ ਮੰਨੇ ਅਤੇ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਬਾਪੂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਚੁਕਾਇਆ। ਰਹੋ ਵਿਚਾਰ ਇਹ ਸਮੇਂ ਦੇ ਰੰਗ ਹਨ ਪਰ ਇਹ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਪੈਸਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਅੰਗ ਹੈ। ਇਹ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਪਰਸ਼ੁਰਾਮ ਤੱਕ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਿੱਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਗੋਂ ਮਨੇਰੇ ਦਾ ਕਾਗਜ਼ ਜਾਂ ਪਰਛਾਵਾਂ ਹੈ ਜੋ ਕਦੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਅਤੇ ਕਦੇ ਦੂਜੇ ਤਰਫ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਖਰ ਉਸ 20,000 ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਦਾ ਕੁੱਲ 13,000 ਵਿਆਜ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। 33,000 ਰੁਪਈਏ ਇੱਕ ਲਿਫਾਫੇ 'ਚ 10,000 ਵੱਧ ਘੱਟ ਲਈ ਕੋਲ ਰੱਖ ਉਸਨੂੰ ਸੱਦ ਲਿਆ। ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਪੁੱਛਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਉਵੇਂ ਹੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਜੇ ਲੋੜ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਉਸ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਦਿਓ, ਮੇਰੇ ਫੇਰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਰੰਤੂ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਿਆਂ ਪੂਰੇ ਸਤਿਕਾਰ ਸਹਿਤ 20 ਅਸਲ ਜਮ੍ਹਾਂ 13 ਵਿਆਜ ਦਾ ਲਿਫਾਫਾ ਉਸਦੇ ਹੱਥ ਪਕੜਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਗਿਣਨ ਲਈ ਕਿਹਾ। ਉਹ ਗਿਣਨ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਗਿਣ ਕੇ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਫੇਰ ਗਿਣਨ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਕੋਲ ਖਲੋਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਹੋਣ ਦੀ ਸ਼ੰਕਾ ਸੀ ਪਰੰਤੂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਉਲਟ ਫੇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਸਨੇ 20,000 ਜੇਬ 'ਚ ਪਾਉਂਦਿਆਂ ਬਾਕੀ 13 ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਧੱਕ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲੈ ਲਏ ਹਨ, ਇਹ ਵੱਧ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਨ। ਮੈਂ ਵਿਆਜ ਦੇ ਬਣਦੇ ਕਹਿ ਕੇ ਫੜਾਉਣੇ ਚਾਹੇ ਪਰ ਉਹ ਨਾ ਮੰਨਿਆ। ਅੱਧ ਪਚੱਧੇ ਲੈਣ ਲਈ ਪੂਰਾ ਤਾਣ ਲਾਇਆ ਪਰ ਉਸ ਮਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਉਸ ਰਕਮ ਵੱਲ ਤੱਕਿਆ ਵੀ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਦਿਨ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਇੱਕ ਭੁੱਲ ਯਾਦ ਬਣ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿੰਨੇ ਵਾਰ ਇਹ ਘਟਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। 2013 ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ ਆਇਆ ਤਾਂ ਪਿੱਛੋਂ ਮੇਰੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚੋਂ 2014 ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੜੀ ਦੁਖਦਾਈ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ।
मेरे एक सत्कारत बजुर्ग विद्वान सरदार सुखदेव सिंह धालीवाल की एक धी बरनाले रहिंदी सी। उसके दो धीआं ते एक पुत सी। धीआं वहियां होईआं सन। लड़का लक्की चीमा 33-34 साल का सी, परंतु अजे तक ब्याह लई हाँ नहीं सी कर रहा। उस विच निम्रता, कम करदे रहण दी आदत, सत्कार अते प्यार, गल की सारे गुण सन। धालीवाल साहब के परिवारक समागम च हाजरी भरन नाल इस परिवार नाल मोह हो गया सी। अचानक उस घर के चिराग इकलौते बेटे लक्की चीमा का दिल के दौरे नाल देहांत हो गया। यह उस परिवार ने तां कह कर टुटिया ही सी, सगों मेरे जिहे परिवार के जाणू लोगों लई भी ना भुलण योग दुख भरी घटना सी, जिसने पत्थर दिल भी बलूंदर के रख दिते सन। किहड़ी अख होएगी जो यह सुन के रोई नहीं होनी। परमात्मा जाणदा है कि यह क्यों हुंदा है। मेरे इस प्यारे बच्चे नाल एक निक्की जिही पर भावपूर्त घटना जुड़ी हुई है, जो उसकी परिवार की संपूर्ण तस्वीर बन गई जापती है। मेरे बड़े पुत्र की शादी सी। मैं उन्होंने घर सद्दा पत्र दे के आया तो सारे बरात में शामिल होने की बेनती की। एक बेटी तो बाहर पढ़ती सी, बाकी सारे ने जाने सहमति दी। निश्चित दिन तो सवेरे ही साढ़े घर पहुँच गए। बेटे ने मैनू अपने नाल अपनी गड्डी बैठ के जाने कहा। मैं उन्होंने ही बैठ गया। रास्ते 5 किलोमीटर तो असी सब किराए वाले हाँ, तो निजी गड्डियां एक पंप तो पेट्रोल पवा के चलने लिए निश्चित किया हुआ है। उस लई पैसे मैं पहले ही अपने एक भरोसेयोग गुआंढी नूं सौंपे हुए सन कि सब लैण देण तय करना है। सो होर गड्डियां समेत असीं भी गड्डी उत्थे रोक ली। मैं लक्की चीमे नूं गड्डी च लोड़ीदा पेट्रोल पाउण लई बेनती की, तां उसने जो शब्द कहे वह इउं सन, अंकल जी तुसीं उतर जाओ, मैं गड्डी घर खड़ी करवाउणा हाँ अते आपां तुहाडी किराए वाली गड्डी च बैठ के चलदे हाँ। पहली सट्टे तो मेरे बोल समझ ना पे, पर जदों हस के फिर उसने कहा, अंकल की तुसी इस गड्डी नूं अपना नहीं समझिया, ये पेट्रोल नाल भरी टैंकी वाली तुहाडी ही गड्डी है, तुसी ये क्यों सोचा कि असी तुहाडे तो तेल पवा के जावांगे, असी तुहानूं साढ़े नाना जी दे सत्कारत परिवारक मैंबरां विच्चों मंनदे हाँ, सो अगे तो अजिहा विचार कदे ना लैके आउणा। मेरे दिल विच गहरे उकरे ये शब्द, मिश्री भरे मोह अपनत दे बोल अज भी ताज़ा हैं। जदों मैं उन्होंने घर समुचे परिवार विच दुख सांझा करन गया, तां मैं उसदे ओह बोलां दी खुशबोई घर दी फिजा विच्चों आउंदी प्रतख अनुभव कर रहा सी। अजिहियां प्यार भिज्जियां रूहां कदे मरदियां नहीं, वह हमेशा लई प्रेरणा का स्रोत बने रहणगे। जिस जिस नाल भी उन्होंने सांझां जुड़ियां, उस दे चेत्यां दी चंगेर दे सुनहरे पन्ने बन चमकणगे। मेरे मित्रां दी दुनिया विच इक टल्ले वालिया डॉक्टर संपूर्ण सिंह दा परिवार है, जिसनों मैं ही नहीं सगों संपर्क च आउण वालिआं सबनों सोच दीआं तंदां विच जकड़ लिया है। भावें थोड़ी बहुती साहित्यक समारोहां समें जाण पछाण बनी, परंतु इसे दौरान मेरी बेटी का ब्याह आ गया। मैं कार्ड छंदाबंदी विच आप बनाया सी, होरां वांग इन्हां नूं भी दे के आउण लई बेनती की। कार्ड विच पहली शाम जागो कढ़न का भी लिखा होया सी। ऐन शाम नूं नेरा हुंदे सार डॉक्टर संपूर्ण सिंह, परमजीत मान ते डॉक्टर भुपिंदर सिंह बेदी समेत पहुँच गए। मैनू इंज लग्या कि कल नूं कम होण करके होर कईआं वांग अज ही शगन देण आए होणगे, पर उन्होंने नाल कोई समान लिया रख्या सी ते उपर एक कमरे च पहुँच गए। कुछ समय बाद जदों नानका मेल जागो की तैयारी करके तुरन लग्या, तां तिन्ने विशेष खालसाई बाणे विच चिमटा छैणे ते ढोलकी समेत आ उतरे ते मूहरे जा लगे। मेरे समेत सब हैरान, कोई कहे तुसीं इह जथा किराए ते लैंदा है जां नानकिआं ने, पर गल समझ उदों पई जदों शगनां दीआं बोलियां पाउंदे जागो दे अगे लग गए। इन्नी रौनक बनी कि हुण वी याद की जाती है। बड़ी शान शौकत नाल इह खुशियां दा समां माणिया गया। इस डॉक्टर संपूर्ण सिंह दा प्यारा बेटा है डॉक्टर अमनदीप सिंह, जो होम्योपैथी दा MD है ते उन्हां दी बहुत अच्छी प्रैक्टिस चल रही है। इलाके विच बड़ा हथ जस है, मरीजां दीआं भीड़ां लगियां रहिंदियां हन। किसी भी लोड़वंद दुखी गरीब की ना सिर्फ इलाज में सगों होर भी हर तरह मदद करते हैं, असली अर्थां विच मसीहा हैं। वो लेखकां साहित्यकारां दा बिना भेदभाव ग्रुपबाजी तो माण आदर करते हैं। इलाज की दवाई समेत मुफ्त सेवा सतगुरों ने उन्हां नूं बख्शिश की हुई है। चंगीआं पुस्तकां खरीद के तोहफे वजों घर दे के आउंदे हन। रुख फलदार पौधे घरी जाके नवें साल के तोहफे वजों लगा के आउंदे हन। उन्हां दीआं सिफतां बेअंत हन, हरफां दी पकड़ तो भी दूर हैं। एक अचनचेत वापरी घटना साढ़े लिए यादगारी है। मेरी धर्म पत्नी की सेहत कुछ ढिली सी, असी उन्हां कोल चले गए। डॉक्टर अमनदीप सिंह ने पहला गर्म गर्म दुध नाल ड्राई फ्रूट की सेवा की, उपरंत दवाई दिती। साढ़े लिए उन्हां तो दवाई लैण का यह पहला मौका सी। असी दवाई की सेवा पुछी
ਤਾਂ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬੜੀ ਹੀ ਨਿਮਰਤਾ ਨਾਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਅੰਕਲ ਸ਼੍ਰੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਰੁਕੋ, ਮੈਂ ਮੰਮੀ ਤੋਂ ਦੁੱਧ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰੇ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰੋਂਗੇ, ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਨੇ ਇਹ ਮੋਹ ਅਤੇ ਅਪਣੱਤ ਭਰੇ ਸ਼ਬਦ ਉਹਦੇ ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਟੁੰਬ ਰਹੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੋਲ ਸੁਣ ਕੇ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇਹ ਸਦਾ ਤਾਜ਼ੇ ਰਹਿਣਗੇ ਅਤੇ ਮੁੜ ਮੁੜ ਯਾਦ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਪਿਆਰ, ਸਤਿਕਾਰ, ਮਾਣ ਅਤੇ ਅਪਣੱਤ ਨੇ ਮਾਨੋ ਸਾਨੂੰ ਮੁੱਲ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਹੋਵੇ।